तो दोस्तों आज की वीडियो हम आपको आज की डेट का जो साइफर कोड है 16 जुलाई का वो बताएंगे। तो उसके लिए आपने साइफर पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर जब ये इंटरफेस रेड होता है उसके बाद आपने कोड लगाना है। तो आज का कोड जो है वो DEX है। तो डी के लिए एक है टैप और दो डॉट है, और ई के लिए है एक डॉट, और एक्स के लिए है एक टैप, दो डॉट और एक टैप। तो उसके बाद सिंपल आपने टेक द प्राइस पर क्लिक करके 1 मिलियन कॉइन्स जो है वो रिवार्ड कलेक्ट कर लेना है।